कलानी नगर आदिपुर में रहती हूँ। मुझे कई सालों से कफ की प्रॉब्लम थी, जिसमें मुझे हर बार मौसम बदलने पर कफ बढ़ जाता था। मैंने कई डॉक्टरों को दिखाया, दवाइयाँ कराई काफ़ी, लेकिन मुझे इतना असर नहीं हुआ। बार बार वही कफ बार बार बन जाता था, बाल झड़ने लग गए थे, चेहरे पे पिंपल्स होने लग गए थे काफ़ी। फिर मैं यहाँ गांधी धाम में संजीवनी आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में डॉक्टर विशाल पंड्या से मिली। उन्होंने मेरा पूरा चेकअप किया, मुझे डायग्नोस किया और फिर उन्होंने मेरा ट्रीटमेंट शुरू किया। मेरे ट्रीटमेंट को 3 महीने जैसा हो चुका है और अभी मैं बिल्कुल ठीक हो चुकी हूँ। मेरी कफ की सारी प्रॉब्लम दूर हो गई है। उन्होंने मेरा 7 दिन का पंचकर्मा किया है, जिसमें मेरा काफ़ी कफ निकला है और अभी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। 100% मेरा कफ खत्म हो गया है और नया कफ भी नहीं बनता है अब मेरा। डॉक्टर विशाल पंड्या बहुत ही अच्छे हैं, जो उन्होंने पर्सनली भी काफ़ी अच्छे से मुझे अटेंड किया है और सभी पेशेंट्स को वो पर्सनली काफ़ी अच्छे से अटेंड करते हैं। मुझे अभी किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल ठीक हो गई हूँ। 100% कफ खत्म हो गया है मेरा।